बात करते हैं HMT ट्रैक्टर के बारे में, जो कि अब बंद हो चुका है। लेकिन एक समय ऐसा था जब ट्रैक्टर का मतलब ही HMT होता था। लेकिन ये ट्रैक्टर बंद कैसा हुआ, चलिए जानते हैं। HMT कंपनी की स्थापना 1953 में की गई थी। HMT का फुल फॉर्म है हिंदुस्तान मशीन टूल्स। HMT कंपनी शुरू में HMT ट्रैक्टर नहीं बनाती थी, यह ट्रैक्टर के पार्ट और कई प्रकार की मशीनें बनाती थी, लेकिन HMT ट्रैक्टर नहीं बनाती थी। HMT ट्रैक्टर को लॉन्च HMT और जेटोर दोनों कंपनी ने मिलकर 1971 में लॉन्च किया था, लेकिन दोनों कंपनी 1990 में अलग अलग हो गई और तभी से HMT कंपनी घाटे में जाने लगी और 2016 में भारत सरकार ने HMT कंपनी को बंद कर दिया। तो मुझे आशा है आपको इस वीडियो में HMT के बारे में बहुत सारी नई जानकारी मिली होगी। HMT ट्रैक्टर के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।